इन गुजरते हुए सालों में इतना तो समझ आ गया कि यहाँ कुछ भी हमेशा के लिए नहीं रहेगा। जो आज है तुम्हारे साथ, पता नहीं कल वो कहाँ होगा। इसलिए जितने लम्हे हैं खुशी से बिता लो यार, क्योंकि ये वक्त गुजर जाने के बाद याद तो आएगा मगर लौट कर नहीं आएगा। इन गुजरते हुए सालों में इतना तो समझ आ गया कि यहाँ कुछ भी हमेशा के लिए नहीं रहेगा। जो आज है तुम्हारे साथ, पता नहीं